नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टार बाय कॉमिक चैनल पर। सबसे पहले लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ऑल वाला नोटिफिकेशन प्रेस कर दीजिएगा ताकि नए नए वीडियोज़ को नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आज मैं केवल बच्चों के सर्दी खांसी बुखार के बारे में ही बताऊंगा, जो कि केवल ठंड लगने से होता है। ग्लोबल्स का साइज 20 नंबर रहेगा और मेडिसिन है एकोनाइट 3S। अगर एकोनाइट 3S ना मिले तो एकोनाइट 6 ले लीजिएगा। एक छोटी सी शीशी में ग्लोबल डालकर उसमें 10 बूंद एकोनाइट 3S या एकोनाइट 6 जो भी आपको मिले उसमें डाल दीजिएगा। बस आपका मेडिसिन तैयार हो गया। बच्चों का डोज इस तरह रहेगा। 6 महीने से 1 साल तक के बच्चों के लिए एक गोली दिन में 2 बार 3 दिन तक लेना है। 2 साल से 4 साल तक के बच्चों के लिए 2 गोली दिन में 3 बार 5 दिन तक लेना है और 5 साल से ऊपर तक के बच्चों के लिए 3 गोली दिन में 3 बार 7 दिन तक लेना है। और साथ में ओसिमम सैंक्टम क्यू दीजिएगा। इसका डोज इस तरह रहेगा। 6 महीने से 1 साल तक के बच्चों के लिए 1 बूंद सुबह शाम दूध में मिलाकर दीजिएगा 5 दिन तक। 2 साल से 3 साल तक के बच्चों के लिए 2 बूंद सुबह शाम दूध में मिला के दीजिएगा 10 दिन तक। और 4 साल से ऊपर तक के बच्चों के लिए 3 बूंद दिन में 3 बार सुबह दोपहर शाम 1 कप या आधा कप गर्म पानी में मिलाकर दीजिएगा 15 दिन तक। धन्यवाद।